अस्सलाम वालेकुम। अपना हनी एंड देसी घी की जानब से अहमद जवाद मिर्जा आपकी खिदमत में हाजिर हूँ जी। आज आपके लिए एक ऐसा शहद लेके आया हूँ जिसकी हमें पिछले कोई 4-5 साल से डिमांड आ रही थी। यार हर साल सर्दी के मौसम में बच्चों के गले बैठ जाते हैं, उनकी छाती में बलगम बैठ जाती है और सर्दी के साथ बुखार हो जाता है। तो उसके लिए भी हमें किसी किस्म का कोई शहद चाहिए। तो बहुत सारे दोस्तों के इसरार पर इस दफा फिर मैंने सर्दी शुरू होने से पहले ही कोशिश की, मुख्तलिफ हुक्मा से मिला। उन्होंने बताया कि यार ब्लैक मलबरी का जो हनी है ना, वो इस काम के लिए बेहतरीन है। फिर मैंने उसकी सर्च जब की तो मुझे पता चला कि छांगा मांगा का जो जंगल है, उस जंगल में बहुत सारा शहतूत जो है वो लगा हुआ है। तो फिर मैं वहां विजिट करने गया तो वहां से मुझे फिर ये ब्लैक मलबरी हनी मिल गया। तो बड़ी आसानी के साथ मुझे ये मिल गया। वहां से मैंने ये जंगली शहद है, वहां से मैंने दरख्तों से उतरवाया और फिर इसको रिफाइन करके पैकिंग की इसकी। ये हमारे पास इसकी दो किस्म की पैकिंग है। एक 1 किलो वाली है, ये अपना वाइल्ड हनी, ठीक है जी। और एक हमारे पास इसकी आधा किलो वाली पैकिंग है, ये वाली। इसके फायदे ये हैं कि ये अब आप जब छोटे बच्चों को जब आप देंगे, इसकी खुराक है आधी चम्मच डेली। तो सर्दियों के स्टार्ट में जब आप बच्चों को आधी चम्मच ब्लैक मलबरी हनी की देंगे तो बच्चों को ना सर्दी के साथ छाती बैठेगी, ना उनको बलगम होगी, ना उनका गला खराब होगा। इसी तरह बड़ों के लिए 1 से 1.5 चम्मच इसकी खुराक है और इसके साथ नीम गर्म पानी पी लिया जाए तो बहुत ही अच्छा है। और अगर अगर आप इसमें दालचीनी का, लौंग का, सौंफ और बड़ी इलायची और छोटी इलायची, ये 5 चीजें मिक्स करके आप अगर कावा तैयार कर लें तो उस कावे में अगर इसको डाल के पिला दें तो वो भी बेहतरीन है, ठीक है जी। और ये बहुत बड़ी खुशखबरी आपके लिए ये भी दे रहा हूँ, अपने व्यूवर्स के लिए, अपने ऑडियंस के लिए और ये अपने चाहने वालों के लिए, कि इसका रेट हमने बहुत मुनासिब रखा है क्योंकि हमें इस पे चार्जेस बहुत कम पड़े हैं। हमें फ्रेट इस पे कम पड़ा है, लाने ले जाने में ज्यादा मुश्किल नहीं हुई। लाहौर से करीब है छांगा मांगा, तो इस वजह से हमने इसका रेट पर केजी रखा है जी 1500 रुपया। हाफ केजी की बोतल है 800 रुपए की। और अगर कोई बंदा 2 किलो शहद हमसे खरीदता है तो हम उसे देंगे 2500 रुपए का। अगर 3 किलो इकट्ठा मंगाता है तो हम उसे देंगे 3500 रुपए, ठीक है जी। और ये बहुत मुफीद चीज है, बड़ी फायदेमंद है। मैंने बहुत सारे अपने दोस्त जो हुक्माज रात हैं उनसे मशवरा किया, उसके बाद फिर मैंने इसको सर्च किया। अब हमारे पास इसकी माशाल्लाह से काफी शहद ये हमने उतरवाया है, इसको रिफाइन किया है। ये पूरी सर्दियां हम इंशाल्लाह आपको देंगे। आप सर्दियों के शुरू में ही अगर लेके आप बच्चों को थोड़ा थोड़ा पिलाना शुरू कर दें तो सर्दी शुरू होते ही जो बच्चों के असरात होते हैं सर्दी के वो होंगे ही नहीं और आप डॉक्टरों के पास जाने से बच जाएंगे, ठीक है। और इसके अलावा हम सर्दियों के स्टार्ट में एक और प्रोडक्ट जो है वो लॉन्च करने जा रहे हैं इंशाल्लाह, वो भी आपको सर्दियों के स्टार्ट में मिल जाएगी। वो सलाजीत हनी है जो हम इंशाल्लाह प्योर जो है सलाजीत रिफाइंड की हुई उसको मिक्स करके शहद में, तो वो हम तैयार करने जा रहे हैं। वो आपको सर्दियों में मिलेगी। उसके साथ पट्ठों की मजबूती जो है उसका अमल दखल है और इंसान का जो जिस तरह मर्दाना कुव्वत में कमजोरी और इस तरह की जो चीजें होती हैं इंसान में वो नहीं होंगी, उसके लिए बेहतरीन चीज वो होगी इंशाल्लाह। वो भी बनने जा रहा है इंशाल्लाह। वो हमने सलाजीत मंगवाने के लिए राब्ता किया हुआ है, पहाड़ी इलाकों से ये मिलती है चूंकि आपको इलम है, तो वहां से हम मंगवा रहे हैं उसको। फिर यहाँ पे खुद हमारे हकीम हजरात जो है वो रिफाइन करेंगे और उसके बाद उसको हम शहद में मिक्स करेंगे। उसकी हकीम साहब भी मिकदार बताते हैं कि किस मिकदार में कितने केजी हनी में कितनी मिकदार डालनी है उसकी, तो उसके हिसाब से हम रेडी करेंगे। वो भी इंशाल्लाह सर्दियों के स्टार्ट में मिलेगी। बहरहाल ब्लैक मलबरी हनी की जो खुशखबरी थी वो मैंने आपको देनी थी आज के व्लॉग में। ये है कि आप ये आधा किलो और किलो वाली दो पैकिंग्स हैं हमारे पास और आप इनको लें और आजमाएं। इंशाल्लाह हम जो बात करते हैं उस पर पूरे उतरते हैं। इसके अलावा हमारे पास 11 किस्म के शहद होते हैं, वो ऑलरेडी आपको इलम है। उसमें अंजीर हनी होता है, एप्पल हनी होता है, मैंगो हनी होता है, ऑरेंज हनी होता है, गुलाब का शहद होता है, फिर उसके अलावा छोटी मक्खी का शहद होता है। तो इंशाल्लाह आप हमें अपनी जो है आपका भरोसा नहीं टूटेगा। इंशाल्लाह हमारी कंपनी जो है FTS ट्रेडिंग कंपनी जो अपना हनी के नाम से काम करती है, इंशाल्लाह आपको हमेशा जंगली शहद देगी और जंगली शहद के अलावा आपको किसी किस्म का पेटी वाला शहद नहीं होगा और किसी किस्म का भी कोई केमिकल वाला शहद नहीं होगा। और इंशाल्लाह आपको प्योर ऑर्गेनिक जंगली हनी हमसे मिलेगा। हमारे पास 11 किस्म
قسم کے شہد ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس یہ جو آج ہم نے یہ جو کیا ہے بلیک ملبری ہنی، یہ بہت ہی اپنے دوستوں کے اصرار پر اکٹھا کیا ہے، اور انشاءاللہ اس سے آپ کو بہت سارے فائدے ملیں گے۔ آپ کے بچے ڈاکٹرز کے پاس جانے سے بچ جائیں گے، اور آپ انشاءاللہ ان چیزوں کو استعمال کروائیں بچوں کو۔ شہد میں شفا ہی شفا ہے، اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں بھی اس کے بارے میں شفا فرماتے ہیں، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں سے بھی ملتا ہے کہ شہد میں شفا ہے۔ ٹھیک ہے جی، اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آتی ہے تو آپ بیل آئیکن کی جو گھنٹی ہے وہ اس کا بٹن دبا دیں، اور ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں، اور ہمیں اپنے کمنٹس بھی دیا کریں کہ آپ ہمارے شہد کو کیسا پاتے ہیں، اور ہم آپ کے ساتھ کس طرح کا جو ہے وہ مطلب ٹریٹ کرتے ہیں۔ ہم شہد کے حوالے سے، دیسی گھی کے حوالے سے، ہمارے پاس دیسی گھی جو ہے وہ ہم خود دودھ منگوا کے اس کی بلائی نکلوا کے تو پھر تیار کرواتے ہیں۔ کسی قسم کا وہ یہ جو بازار سے کریمیں وغیرہ ملتی ہیں ان کریموں کا نہیں ہوتا، وہ خالص دودھ کا ہوتا ہے۔ صرف ایک ہی چیز ہوتی ہے کہ اس میں گائے اور بھینس دونوں کا دودھ مکس ہوتا ہے، اور وہ گھی جو ہے وہ ہم انشاءاللہ 3000 روپے کلو کے حساب سے دیتے ہیں۔ آج کے دور میں بھی جب 260 روپے کلو دودھ ہے تو ہم نے بڑا نامینل سا اس میں پروفٹ رکھ کے تو وہ اس کا ریٹ نکالا ہے۔ تو انشاءاللہ آپ کو بالکل پیور اور خالص گھی ملے گا، دیسی گھی، اور اسی طرح ہی پیور اور آرگینک شہد ہم سے ملیں گے آپ کو۔ تو بلیک ملبری ہنی جو ہے اس کو آپ ضرور خریدیں۔ یہ آپ کے لیے بڑی خوشخبری اور آفر ہے ہماری کمپنی کی طرف سے کہ آپ اگر 1 کلو لیتے ہیں تو 1500 کا ہے، اگر 2 کلو لیتے ہیں تو 2500 کا ہے، اگر 3 کلو کا پیک منگواتے ہیں تو آپ کو 3500 روپے میں ملے گا۔ اس کے ساتھ ہی آپ مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔